नमस्कार दोस्तों, आज का इस वीडियो के अंदर में हम आपको बताने वाले हैं कि दोस्तों अगर आपके मोबाइल फ़ोन में आवाज़ जो है बहुत कम हो गया तो आप उसको तेज़ कैसे करेंगे, कैसे बढ़ाएँगे। जैसे कि आपको कोई भी फ़ोन करेगा तो आपका ज़ोर से आवाज़ सुनाई देगा, ठीक है। तो ये ठीक करने के लिए मैं आपको 2 तरीका बताने वाला हूँ जिससे आपका फ़ोन का जो है आवाज़ बढ़ जाएगा, ठीक है। तो उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको मोबाइल का जो सेटिंग्स है उस पे आ जाना। देखिए मैं यहाँ पे मोबाइल का सेटिंग्स पे आ गया हूँ और उसके बाद स्क्रॉल डाउन करते हुए एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा साउंड एंड वाइब्रेशन, उस पे आपको टच कर देना है। और उसके बाद यहाँ पे देखिए वॉल्यूम लिखा होगा ना, तो यहाँ पे देखिए 4 तरह का आपको मिल जाएगा मीडिया का वॉल्यूम है, इसको आप बढ़ा दीजिएगा। रिंगटोन का अगर कम आवाज़ आ रहा तो यहाँ पे देखिए आपको इस तरह से पूरा फुल कर देना तो और ज़्यादा बजेगा, ठीक है। तो इस तरह से आपको कर देना और नोटिफिकेशन इस तरह से कर देना जितना आप चाहते हैं। यहाँ से घटा हुआ रहता है तो इसको पूरा पूरा बढ़ा देना इस तरह से, ठीक है। इस तरह से हो गया, एक हम आपको बता दिए। अब उसके बाद जब भी आपको कोई फ़ोन करेगा, कोई भी नोटिफिकेशन आएगा तो ज़ोर-ज़ोर से आपका जो है स्पीकर में आवाज़ सुनाई देगा, ठीक है। अब आपको और एक बता देते हैं कि अगर आपके मोबाइल फ़ोन की जो स्पीकर में है अगर गंदा घुस गया, पानी घुस गया तो उसको आप कैसे निकालेंगे, ठीक है। यहाँ पे टेक्निकल इस तरीके से भी आप निकाल सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे आपको क्रोम ब्राउज़र पे आ जाना है। उसके बाद यहाँ सर्च बॉक्स में टच करेंगे और यहाँ पे आपको टाइपिंग कर लेना है स्पीकर क्लीनर। टच करेंगे, यहाँ पे फास्ट में ही आपको वेबसाइट एक मिल जाएगा फिक्स माय स्पीकर, ठीक है। तो यहाँ पे आपको टच कर देना है। जैसे आप टच कर दीजिएगा देखिए यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करते हुए आ जाएँगे और यहाँ पे देखिए यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई दे रहा है आपका। देखिए पानी का जैसा अगर आपके स्पीकर में पानी घुस गया है तो ये यहाँ पे आपका वर्क कर जाएगा और निकल जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, 2-3 बार टच कर देना और यहाँ पे आपको 100% तक आपको यहाँ पे जो है कर लेना है, ठीक है। अलग-अलग तरह का आवाज़ आएगा, ठीक है। तो बढ़ा लेना। इस तरह से आपको बहुत सारे जो है आवाज़ हो जाएगा, आवाज़ अलग-अलग तरीके से आएगा। इसको आपको पूरा 100% तक कर लेना। चलिए हम यहाँ पे कर लेते हैं। तो इस तरह से दोस्तों आपको जो 100% तक कर लेना है और उसके बाद आपका जो है स्पीकर में बहुत तेज़ आवाज़ सुनाई देगा, ठीक है। इस तरह से प्रॉब्लम को आप ठीक कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। आ गया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ठोक दीजिए। चैनल पर एक बार आए, चैनल को सब्सक्राइब